वेलकम बैक टू माय चैनल टॉक विद चक। सो फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस रिगार्डिंग एन इम्पोर्टेंट एंड वन ऑफ द मेजर पिलर ऑफ द डेमोक्रेसी, दैट इज जुडिशियरी। एंड अंडर दिस जुडिशियरी वी आर गोइंग टू डिस्कस रिगार्डिंग द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट एंड द अदर जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, द अदर जजेस ऑफ हाई कोर्ट एंड द सैलरीज ऑफ द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सैलरीज ऑफ द चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट एंड द अदर जजेस। ऑल्सो वी आर गोइंग टू डिस्कस रिगार्डिंग द रिटायरमेंट एजेस ऑफ चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड द रिटायरमेंट एज ऑफ द अदर जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, द सैलरीज ऑफ द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड द रिटायरमेंट एजेस ऑफ द हाई कोर्ट जजेस। सो इट इज नॉट ओनली एन इम्पोर्टेंट टॉपिक फॉर द हाई कोर्ट ASO एग्जाम, बट इट इज एन इम्पोर्टेंट टॉपिक फॉर द SSC CGL exam, SSC CHSL exam. Also, it is an important topic for the Railways NTPC and Group D exams. So, don't skip in the middle of the video. Watch till the end, and this video is going to be an important video and educative video for you. So, watch till the end. So, let's get going with this video to get started. As you can see, the headline of the topic. Today we are going to discuss the Supreme Court and the High Court at a glance, and this is the logo of our judiciary. This is an image of the Supreme Court of India, which is in Delhi, and this is the High Court of Odisha. It is in Chandni Chowk, Cuttack. The first question is like this: what is the total number of high courts in India? कितने हाई कोर्ट्स हैं? इट इज 25 हाई कोर्ट्स। व्हिच इज द 25th हाई कोर्ट ऑफ इंडिया? 25th हाई कोर्ट कौन सा है? और व्हिच इज द 25th हाई कोर्ट? इट इज नैनीताल इन उत्तराखंड। देन द थर्ड क्वेश्चन इज लाइक दिस: द ओल्डेस्ट हाई कोर्ट ऑफ इंडिया? इट इज कोलकाता हाई कोर्ट और कलकत्ता हाई कोर्ट, व्हिच वाज एस्टैब्लिश्ड इन 2 जुलाई 1862। देन द मुंबई एंड चेन्नई हाई कोर्ट्स वर एस्टैब्लिश्ड इन व्हिच ईयर? कब हुए थे? इट इज इन 1862, 14th अगस्त एंड 15th अगस्त 1862। कोलकाता वाज स्टार्टेड अर्लियर देन द मुंबई एंड चेन्नई हाईकोर्ट। देन हु इज द चीफ जस्टिस ऑफ ओडिशा हाईकोर्ट एट प्रेजेंट? इट इज S. मुरलीधर। देन क्वेश्चन नंबर सिक्स, इन व्हिच ईयर ओडिशा हाईकोर्ट वाज एस्टैब्लिश्ड? It was in 26th July 1948. Odisha High Court was established in 26th July 1948. Then who was the first Chief Justice of Odisha High Court? It was Birokishor Rai. He was the Chief Justice of Odisha High Court during 1948 to 1951. Then question number 8. Who was the first Woman Justice of Odisha High Court? Not Woman Chief Justice, but Woman Justice. It was Omiya Kumari Padhi of Dhenkanal district. She was the justice of Odisha High Court between 1988 and 1995. And question number 9 is like this: who was the second woman justice of Odisha High Court? It was Sanju Ponda of Paralakhemundi. She was the justice of High Court from 2007 to 2021. She was also the acting Chief Justice. She was also the active Chief Justice in 2020. The question number 10 is like this: how many judges are there in Odisha High Court? It is 27. Among them, 20 are permanent and 7 are additional judges. Then question number 11 is like this: judges of the Odisha High Court who served as the Chief Justice of Supreme Court of India. That means who the person from Odisha High Court who served as the Supreme Court Chief Justice. They are Justice Ramnath Mishra, Justice G.B. Pathak and Justice Deepak Mishra. So these three persons were the Chief Justice of Supreme Court also. Then question number 12, in which article of Indian Constitution High Court were established?
कौन सी आर्टिकल के अनुसार हाईकोर्ट वी आर एस्टैब्लिश्ड, इट इज आर्टिकल 214। आर्टिकल 214 के अनुसार हाईकोर्ट एस्टैब्लिश किया जाता है। देन प्रोविजन ऑफ द ट्रांसफर ऑफ द जज, कौन सी आर्टिकल के अनुसार जज एक हाईकोर्ट जज को ट्रांसफर किया जा सकता है दूसरे हाईकोर्ट में, इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस फ्रॉम वन हाईकोर्ट टू अनदर हाईकोर्ट, इट इज आर्टिकल 222। सो आर्टिकल 222 रिलेटेड टू द ट्रांसफर ऑफ हाईकोर्ट जजेस इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस ऑफ हाईकोर्ट। देन व्हिच आर्टिकल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज रिलेटेड टू द प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, सो लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी को कौन सा आर्टिकल प्रोटेक्शन देता है, ये आर्टिकल 21। सो दीज आर नॉट ओनली द क्वेश्चन फॉर द हाईकोर्ट एएसओ एग्जाम, अगेन आई एम रिपीटिंग दीज आर ऑल्सो द मेजर क्वेश्चन फॉर रेलवे एग्जाम्स एंड स्टाफ सिलेक्शन एग्जाम्स। देन व्हिच आर्टिकल एम्पावर्स द प्रेसिडेंट टू अपॉइंट ए हाईकोर्ट एज मेनी जजेस एज ही मे फ्रॉम टाइम टू टाइम, कौन सी आर्टिकल के अनुसार प्रेसिडेंट को एम्पावर किया गया है, पावर दिया गया हुआ है, वो हाईकोर्ट के जजेस बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं, ये आर्टिकल 216 के अनुसार। देन क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। देन क्वेश्चन नंबर 16, व्हाट इज द सैलरी ऑफ द चीफ जस्टिस ऑफ हाईकोर्ट, 90,000। व्हाट इज द रिटायरमेंट एज ऑफ द चीफ जस्टिस ऑफ हाईकोर्ट, इट इज 62 ईयर्स। व्हाट इज द सैलरी ऑफ द अदर जस्टिस ऑफ हाईकोर्ट, अदर जजेस जो होते हैं उनका सैलरी कितना होता है, 80,000। हु टेक्स द ऑथ ऑफ न्यूली अपॉइंटेड जस्टिस ऑफ हाईकोर्ट, हाईकोर्ट का जजेस को ऑथ शपथ कौन देते हैं, दिलाते हैं, शपथ कौन दिलाते हैं, गवर्नर। हु अपॉइंट्स द जजेस ऑफ हाईकोर्ट, हाईकोर्ट का जजेस को कौन अपॉइंटमेंट करते हैं, ये द प्रेसिडेंट। सो द प्रेसिडेंट अपॉइंट्स द हाईकोर्ट जजेस। हाउ मेनी जजेस आर देयर इन सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में कितने जज हैं, 33। देन द नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट, व्हाट इज द सैंक्शन स्ट्रेंथ ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, कितने जज हो सकते हैं, 34 तक हो सकते हैं लेकिन अभी 33 हैं। देन व्हाट इज द सैलरी ऑफ द चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट की सैलरी कितने हैं, ये 1 लाख। देन व्हाट इज द सैलरी ऑफ द अदर जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, इट इज 90,000। देन व्हाट इज द रिटायरमेंट एज ऑफ द जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, उनका रिटायरमेंट एज कितने होते हैं, ये 65 ईयर्स। व्हाट इज द रिटायरमेंट एज ऑफ द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, इट इज 65 ईयर्स। वेयर इज द हाईकोर्ट ऑफ अंडमान एंड निकोबर आईलैंड, इट इज इन कोलकाता और कलकत्ता। वेयर इज द हाईकोर्ट ऑफ द लक्षद्वीप आईलैंड, इट इज कोच्चि इन केरला। दीज टू यूनियन टेरिटोरीज हैव नो हाईकोर्ट्स, दे कम अंडर द जुरिस्डिक्शन ऑफ कोलकाता हाईकोर्ट एंड कोच्चि हाईकोर्ट रेस्पेक्टिवली। देन व्हिच डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया गिव्स द सैलरी ऑफ द जस्टिस ऑफ हाईकोर्ट्स, हाईकोर्ट की सैलरी कहाँ से आती है, हाईकोर्ट जजेस का जो सैलरी है ये कौन देते हैं, स्टेट गवर्नमेंट देता है लेकिन कंसोलिडेटेड फंड से देता है। देन द फर्स्ट ओडिया टू बिकम द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, फर्स्ट ओडिया कौन है जो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट थे, ये रंगनाथ मिश्रा फ्रॉम 1990 to 1991। रंगनाथ मिश्रा वॉज द फर्स्ट ओडिया टू बिकम द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। देन 31, हु इज द चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, इट इज मिस्टर जस्टिस एन वी रमणा, ही इज फ्रॉम आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट, ही इज फ्रॉम आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट। सो एन वी रमणा इज एट प्रेजेंट द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। देन हु वॉज द फर्स्ट वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, इट इज फातिमा बीबी ऑफ केरला, ये 1989 से 1992 तक थे।
Then 33, who was the first woman chief justice? Sorry, question should be corrected like this. Who was the first woman chief justice of a high court in India? पहला woman chief justice high court का कौन थे? Miss Justice Leela Seth in Himachal Pradesh High Court during 1991 to 1992. So Mrs. Justice Leela Seth was the first woman High Court Chief Justice, and he was in Himachal Pradesh High Court from 1991 to 1992. Then 34, noted Nobelist Vikram Seth, who is a popular Nobelist for The Suitable Boy. Suitable Boy was the book of Vikram Seth, and he was the son of which High Court Chief Justice? He was the son of Leela Seth. Then in which year Supreme Court of India was established? Supreme Court कब established हुआ था? 28 January 1950. Then next question पे चलते हैं. Question number 36. What is the slogan of Supreme Court of India? It is यतो धर्मस ततो जयः. Where there is धर्मो, there will be victory. ठीक है, ये संस्कृत में है. यतो धर्मस ततो जयः. Where there is dharma, there will be victory. Then question number 37. Laws on which Supreme Court of India functions are taken from which country? Japan and USA. Japan से भी लाया गया है और USA से भी लाया गया है. So in short, judiciary system is borrowed from Japan and USA. Then the last amendment, that is 104th amendment, which extended the deadline for the cessation of the reservation of members of SC and ST of the Lok Sabha and State Assembly by 10 years. State Assembly and Lok Sabha में SC and ST members का जो reservation है, ये फिर से 10 साल के लिए extension किया गया है. ये कौन सी अमेंडमेंट में हुआ था? ये 104th अमेंडमेंट में, ये हाल ही में किया गया है. 104th अमेंडमेंट. देन हु वाज द प्रेसिडेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या है? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एक असेंबली और ग्रुप है जो कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए इसको बनाया गया था. ठीक है, इसका प्रेसिडेंट कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली. देन हु वॉज द चेयरमैन ऑफ द ड्राफ्टिंग कमिटी? जो ड्राफ्टिंग कमिटी का चेयरमैन कौन थे? ये बी आर अम्बेडकर थे. ड्राफ्टिंग कमिटी क्या है? ड्राफ्टिंग कमिटी वॉज द कमिटी हु वॉज रेस्पॉन्सिबल फॉर राइटिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, एंड द चेयरमैन वॉज बी आर अम्बेडकर. हाउ मेनी मेंबर्स वेयर देयर इन द ड्राफ्टिंग कमिटी? It was 7 members. Then time taken by the drafting committee to complete the constitution of India. कितने समय लगा था drafting committee constitution लिखने के लिए, Indian constitution लिखने के लिए कितने time दिए थे? 2 years 11 months and 18 days. How many fundamental rights were initially in the Indian constitution? कितने फंडामेंटल राइट्स थे इनिशियली? पहले कितने थे? 6. फंडामेंटल राइट फीचर्स ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हैज बीन टेकन फ्रॉम और बोरोड फ्रॉम व्हिच कंट्री? कहाँ से लाया गया है फंडामेंटल राइट? यूएसए से लाया गया है. देन इन व्हिच ईयर राइट टू एजुकेशन वॉज एडेड टू द कॉन्स्टिट्यूशन? आफ्टर 86th अमेंडमेंट अंडर आर्टिकल 21A. 45 नंबर क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि फंडामेंटल राइट 6 थे, अभी हाल ही में एक और ऐड किया गया है. एंड व्हाट इज इट? राइट टू एजुकेशन अंडर आर्टिकल 21A. इन व्हिच ईयर इट इज एडेड? इन 2002. एंड व्हाट वाज द अमेंडमेंट? 86th amendment. So 45 question is, question number 45 is very important. In a single question there are 3 to 4 questions are there. So
in which are the fundamental duties of citizens were added to the constitution by 42nd amendment. Fundamental duties of citizens under 42nd amendment in 1976. जैसे राइट्स पाने के लिए ड्यूटी भी करना पड़ेगा, तो इसीलिए फंडामेंटल ड्यूटी को ऐड किया गया था 1976 में और 42nd अमेंडमेंट में. अमेंडमेंट मीन्स चेंज. देन ओरिजिनली हाउ मेनी फंडामेंटल ड्यूटीज वी आर देयर इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, कितने ड्यूटी थे पहले? 10 ड्यूटी थे. प्रोविजन ऑफ अपॉर्चुनिटी फॉर एजुकेशन बाय द गार्डियंस टुवर्ड्स द चाइल्ड हैज बीन एडेड एज द 11th ड्यूटी बाय द 86th अमेंडमेंट इन 2002. जैसे राइट्स में ऐड किया गया है, इसी तरह से 11th ड्यूटी को भी ऐड किया गया है 2002 में एंड 86th अमेंडमेंट में. 11th ड्यूटी में गार्डियंस या फिर पेरेंट्स को ये ड्यूटी दिया गया कि अपॉर्चुनिटी देना होगा आपको एजुकेशन के लिए, चाइल्ड एजुकेशन के लिए बच्चों को क्या देना होगा, अपॉर्चुनिटी. ये ऐड किया गया 11th ड्यूटी के हिसाब से और 86th अमेंडमेंट में 2002 में. देन 49 फंडामेंटल ड्यूटी फीचर ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हैज बीन टेकन फ्रॉम व्हिच कंट्री. फंडामेंटल ड्यूटी कहाँ से बोरो किया गया है? ये रशिया से. देन व्हाट आर द फोर पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी. प्रॉपर डेमोक्रेसी के लिए क्या क्या चाहिए, ठीक है, इसे पिलर कहते हैं. प्रॉपर डेमोक्रेसी के लिए जो चार चीजें इंपॉर्टेंट है उसे पिलर कहते हैं. व्हाट आर दिस? दीज आर द लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशियरी, मीडिया और प्रेस. मीडिया या फिर प्रेस, तो ये चार चीजें हैं. फर्स्ट में लेजिस्लेचर ये चाहिए, एग्जीक्यूटिव जो एग्जीक्यूट करेंगे काम को. लेजिस्लेचर क्या करेगा? लेजिस्लेचर लॉ बनाएगा. और एग्जीक्यूटिव क्या करेंगे? तो एग्जीक्यूटिव क्या करेंगे? एग्जीक्यूटिव इसको एक्शन में लाएंगे. जुडिशियरी क्या होगा? गलती जो करेंगे उसको पनिशमेंट देगा. मीडिया क्या करेगा? इन तीनों को कंट्रोल करेगा. कोई भी गलती हो तो ये पब्लिक को इंफॉर्मेशन देने के लिए मीडिया है या फिर प्रेस है. तो ये चार पिलर हैं प्रॉपर डेमोक्रेसी के लिए. फ्रेंड्स कैसा लगा आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए. अगर और भी क्वेश्चन चाहिए जुडिशियरी के ऊपर, कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर, तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं इसके लिए भी एक वीडियो बना के दूंगा. ठीक. सो दिस वॉज ऑल फॉर टूडेज वीडियो. So I hope this video was a useful video to you. If you feel it useful, then don't forget to give a like, subscribe and share my channel. Friends, if you need any more video on constitution, Indian constitution and judiciary, then write me on the comment box. I will try my best to make video on the particular topic. So friends, I need to head out now. It was a great connecting with you all. See you, have a good one, and thank you for watching.